ये भाई देखें, ये 3 लीटर के ड्रिंकर हैं सारे, और सब टॉप से टॉप क्वालिटी के हैं। और ये 3 लीटर है सब। ये वाला 1 लीटर का है। ये देखें, ये 1 लीटर है केंच में लगाने के लिए। और इसके पास वाला ये 5 लीटर के ड्रिंकर है, इम्पोर्टेंट है सब। ये फिर 1 लीटर है कि 5 लीटर, 6 लीटर भी अवेलेबल है। और पोल्ट्री वाले ड्रिंकर भी अवेलेबल हो जाएंगे। तो ड्रिंकर जिस भी भाई को चाहिए तो ड्रिंकर्स अपने पास अवेलेबल हो जाएंगे। ये अपने पास में कलर भी मिल जाएंगे, स्प्रे कलर बाजी टूर्नामेंटों के कबूतरों के लिए कलर अवेलेबल है, फुल स्टॉक है, जितने चाहिए उतने मिल जाएंगे। ये फीडर मिल जाएंगे, दाने के फीडर, ये भी मिल जाएंगे, जिस भी भाई को चाहिए ये भी मंगवा सकता है। और ये विथ स्टैंड के साथ में ड्रिंकर मिल जाएंगे, 9 लीटर और 3 लीटर पोल्ट्री फार्म वाले। इसको भी जिसको चाहिए भाई मंगवा सकते हैं। ये देखें आप, ये 700 ml के अंदर केंच में लगाने के लिए वाटर ड्रिंकर। ये इसके अंदर क्लिप भी है साथ में, ये रहा, इसको घुमा सकते हैं अपन क्लिप को, ये लो। और ये बेस्ट क्वालिटी के अंदर 2 होल फीडर, ये भी अवेलेबल हो जाएगा। ये भाई फुल स्टॉक के अंदर पर्च है। ये देखें आप, पर्च अपने पास में मिल जाएंगे, जितने भी आपको चाहिए, जैसे भी चाहिए सब तरह के पर्च मिल जाएंगे। ये ट्रे भी अवेलेबल है अपने पास में, सब गोदाम में वीडियो बन रही है, ट्रे भी अपने पास अवेलेबल हो जाएगी। और दीवार पे लगाने वाले ये वाले पर्च भी अपने पास अवेलेबल हैं, 2 कलर में है, ब्लू और येलो। रिंग्स में क्वालिटी देखें, ये गरारी वाली रिंग है, इसको हम फूल वाली भी बोलते हैं, ये सूरजमुखी के फूल वाली, ये इस तरह की है। इसमें आपको सिंगल कलर मल्टी कलर सारे मिल जाएंगे, डिज़ाइन देखते जाएं आप। और रबड़ की रिंग है, 1 पैकेट में 100 रिंग आएगी। ये सिंपल गोल वाली रिंग है, ये भी आपको मिल जाएगी, रबड़ में है, 1 पैकेट में 100 हैं। और मल्टी कलर अवेलेबल है, सिंगल कलर भी जिस भाई को लेना हो उसको सिंगल कलर भी अवेलेबल हो जाएगा। ये बाउल और डमी एग, ये वाला बाउल भी अपने पास में अवेलेबल हो जाएगा। और ये डमी एग है, ये देखें आप। थोड़ा क्या दोस्तों, अभी हाथ उल्टे सीधे लग रहे हैं इधर उधर कार्टून के, इनके तो गंदे हो रहे हैं ये देखें आप, ये वाला भी मिल जाएगा। इसके अलावा आपको बाउल दूसरा वाला चाहिए, नेक्स्ट बाउल, तो वो भी मिल जाएगा, वो भी बताते हैं आपको। ये वाला दोस्तों ये भी मिल जाएगा, इम्पोर्टेंट क्वालिटी का नेक्स्ट बाउल है, ये आप देखें, और बहुत मजबूत क्वालिटी का है। ये अपने कबूतरों के, जो भी अपने कबूतर अंडे ख़राब कर रहे हैं या बच्चे सही से नहीं निकाल रहे दोस्तों, ये रखें तो जोड़ा 1 नंबर बच्चे निकालेगा इसमें। और इसको आप दोनों यूज में ले सकते हैं, आप दाना भी भर के रख सकते हैं उनके लिए, या इसमें अंडे भी दिलवा सकते हैं, दोनों काम में आ जाएगा। और ये केवल अंडों के लिए ही है। ये दोस्तों प्लास्टिक में रिंग है, सिंगल कलर और मिक्स कलर सारे अवेलेबल हो जाएंगे इसके अंदर भी आपको, आप जैसा भी चाहेंगे। ये देखिए आप, फिर एक नया डिज़ाइन आपको बताते हैं। अब एक डिज़ाइन ये है दोस्तों इसके अंदर, ये देखें आप, ये भी एक फूल वाला डिज़ाइन है, प्लास्टिक में है ये। और इसमें भी आप चाहेंगे सिंगल कलर मल्टी कलर दोनों अवेलेबल हो जाएंगे दोस्तों। फिर दोबारा से आपको बता देता हूँ, 1 पैकेट के अंदर 100 रिंग आती है, यानी 50 जोड़ी रिंग का पैकेट आप कोई सा भी लो। और बाकी इन रिंगों में मल्टी कलर सिंगल कलर दोनों अवेलेबल हो जाएंगे, बस क्लिप रिंग को छोड़ के। क्लिप रिंग के अंदर ओनली 4 सिंगल कलर ही अवेलेबल होगा, जो भी आपको कलर चाहिए। उसी के अंदर एक ये है, जो बड़े साइज़ के कबूतर आते हैं रामपुरी टोंक वाले, उनके लिए प्लास्टिक में रिंग है, और बहुत ज़बरदस्त अट्रैक्टिव कलर है इसके अंदर, पानी की तरह ब्लू है, शाइनिंग वाला ग्रीन है, बिल्कुल पानी कलर है, लेमन कलर है, या कोका कोला कलर है, अच्छे अच्छे कलर सारे इसमें अवेलेबल हो जाएंगे। और ये भी एक तरीके, ये भी अलग डिज़ाइन है। और फिर एक डिज़ाइन और बता देते हैं आपको प्लास्टिक के अंदर भी, ये भी प्लास्टिक की है दोस्तों। और 2 रिंग डाल देते हैं तो खनक आती है इसमें अच्छी, कांच की तरह से।
एक डिज़ाइन ये है दोस्तों रिंगों में, बिल्कुल बारीक क्वालिटी की है और बहुत खूबसूरत रिंग है। इसमें ओनली फॉर आपको मल्टी कलर ही मिलेगा। ये देखें आप, अगर आप सिंगल कलर में लेना चाहेंगे तो इसमें नहीं मिलेगा। ये रबड़ वाली रिंग है। ये देखें आप, ये रबड़ वाली रिंग के अंदर आपको 10 कलर अवेलेबल हो जाएंगे। ये देखें आप, पिंक, ब्लैक, येलो, पर्पल, वाइट, रेड और ये ग्रे, ये लेमन येलो, ब्लू और ग्रीन। और एक कलर दोस्तों इसके अंदर अभी मैंने निकाला नहीं है, ऑरेंज कलर, वो भी अवेलेबल हो जाएगा। और ये रबड़ की है ये, इसमें आपको मल्टी कलर सिंगल कलर दोनों मिल जाएंगे। एक दोस्तों ये ढोलक वाली रिंग है, सिंगल कलर मल्टी कलर दोनों अवेलेबल है, ये भी अपने पास में मिल जाएंगे। ये 3 कट वाली रिंग है, रबड़ की रिंग है, इसमें भी आपको सिंगल और मिक्स मल्टी कलर दोनों कलर अवेलेबल हो जाएंगे। रबड़ की है ये दोस्तों वाल्सर रिंग है, जो वाल्सर की तरह से रिंग आती है, इंडियन पिजन। और इसमें ये छोटा साइज और बड़ा साइज दोनों अवेलेबल हो जाएगा। ये देखें आप, बोतल कैप भी अवेलेबल हो जाएंगे। जिस भाई वो सिंगल बोतल कैप चाहिए वो भी मिल जाएगा। ये दाने वाला है बड़ा वाला, ये पानी वाला है, दोनों चाहेंगे दोनों मिल जाएंगे, एक चाहेगा एक मिल जाएंगे। दोस्तों स्क्रैपर बहुत मजबूत क्वालिटी, ये मजबूत क्वालिटी में स्क्रैपर है। आप अपने जाल वगैरह को सफाई करने के लिए बहुत अच्छी क्वालिटी में, ये देखें आप, बहुत ज़बरदस्त क्वालिटी में, मजबूत क्वालिटी में स्क्रैपर मिल जाएगा। पिजन होल्डर मिल जाएगा। अगर अपने कबूतरों को भराई करना चाहते हैं या बीमार कबूतरों को दाना वगैरह देना चाहते हैं या कबूतरों को नुस्खा वगैरह लगाते हैं, कुछ भी गोली दवा कुछ भी दें, उसको बंद करके उसके लिए पिजन होल्डर मिल जाएगा। और ये 3 तरह के बेबी फीडर मिल जाएंगे अपने पास में, जो जिसका बजट जैसा हो भाई वो वैसा खरीद सकता है। ये नॉर्मल, सिंपल और सबसे सस्ता। उसके बाद में ये है, ये देखें आप, ये वाला है। और उसके बाद में ये वाला है बड़ा वाला, ये इम्पोर्टेंट है। तो तीनों तरह के ये अपने पास अवेलेबल हो जाएंगे। जिस भी भाई को चाहिए तो ये अपने पास में बेबी फीडर भी अवेलेबल हो जाएंगे, जैसा भी आप चाहें, तीनों में से जो लेना चाहें। इस पे शायद कुछ पंख वगैरह लग रहा है। ये दोस्तों ये साउंड रिंग है, इसके अंदर आपको ये डिज़ाइन देखने को मिलेगा, ये अवेलेबल अपने पास में। ये देखें आप, सिल्वर गोल्डन दोनों कलरों में। उसके बाद में एक डिज़ाइन ये है, सिल्वर गोल्डन दोनों डिज़ाइन में मिलेगा अपने पास में। एक डिज़ाइन ये है बिल्कुल प्लेन में, ये वाली भी अपने पास दोनों कलर में मिलेगा। एक डिज़ाइन ये पटियालो वाली, ये भी दोनों कलर में अवेलेबल है। और एक डिज़ाइन है ये चपटी वाली, ये भी दोनों में अवेलेबल है। और ये प्लास्टिक साउंड रिंग है, अच्छी क्वालिटी में, अच्छी खनक में। ये देखें आप, ये भी अपने पास अवेलेबल हो जाएगी। रबड़ में ये डबल वाली रिंग आती है, ये भी अपने पास में अवेलेबल हो जाएगी, जैसी भी चाहेंगे। और बाकी दोस्तों आप देख सकते हैं पूरा गोदाम भरा पड़ा है खचापच पूरा। ये देखें आप, पूरा बाकी माल ही माल से भरा पड़ा है। ये सब इसमें देखें, ये 2 होल फीडर के कांच है ऊपर के। ये देखें आप, A to Z आइटम सबके अंदर आपको कुछ ना कुछ देखने को मिलेगा। ये देखें आप, रिंग्स सबके अंदर पिजन होल्डर हैं, इसमें पर्च रखे हुए हैं। ये देखें आप, इधर नेक्स्ट बाउल जमे हुए हैं, उधर ट्रे रखी हुई है ऊपर, छोटी वाली ट्रे। A to Z आइटम। तो जिस भी भाई को जो भी चाहिए वो कॉल करें और अपना ऑर्डर बुक करवाएं। दोस्तों कैश ऑन डिलीवरी बिल्कुल भी नहीं है। जिस भी भाई को चाहिए डिलीवरी चार्ज और सामान का पेमेंट पहले होगा। और जो भी आपके पार्सल होंगे सब वो इंडिया पोस्ट से लगाए जाएंगे। ये इस तरह के वाटर डिस्पेंसर, वाटर ड्रिंकर ये भी हो जाएंगे केच में लगाने के लिए। ये देखें, ये पानी के लिए। और दोस्तों बहुत बेहतरीन क्वालिटी की बोतल है।
जिस तरह से फ्रिज में रखने की सेलो की बोतल आती है उस तरह आपको एक कचरा भी होगा ना वो दिख जाएगा इसके अंदर। सफाई करने में नीट एंड क्लीन। ये दाने का है, ये देखें आप, ये दाने का है। और ये किस तरह से, ये देखो दाना ऑटोमेटिक आता रहेगा। पीछे इसके लॉक भी है लगाने के लिए। और ये देखें आप किस तरह से अच्छे से अच्छा कबूतर कैसा भी दाना खा सकता है। तो ये सेट है पूरा। आप चाहें तो छोटा बड़ा ले सकते हैं, आप चाहो सेम साइज का ले सकते हैं। इसमें अपने पास में 1000 ml और 800 ml, 600 ml, 400 ml सारे अवेलेबल है। ये देखें आप दाने और पानी दोनों में।